रमेश कुमार। आज हम रिपेयरिंग करेंगे श्याम फोर कटर मशीन। तो ये देखिए मशीन है हमारे पास में आई हुई है। ये साउंड बहुत कर रही है, तो इसके हम आज खोलते हैं और बेरिंग चेंज करते हैं। ये देखिए दोस्तों कितनी प्ले हो गई है बेरिंगों में। देखिए ये देखिए, इसीलिए ये इतने साउंड कर रही थी। तो दोनों तरफ की हम बेरिंग चेंज करेंगे, आगे का और पीछे का दोनों। तो पहले बेरिंग निकालते हैं। या एम्पूलर की मदद से हम बेरिंग निकाल लिया है एक, तो पीछे का और निकाल देते हैं। दोनों बेरिंग हमने निकाल दिए है। हमने HH का बेरिंग ले लिया है और लगा देते हैं। पुराना बेरिंग रख के मैंने ठोक दिया है। ये इस तरफ भी ऐसा ही करेंगे। ये की है, ये लगा के गेयर डालेंगे। ये अब वापस फिट करते हैं। ये ज़्यादा देर का काम नहीं है दोस्तों, 10-15 मिनट का काम है। अब इसके स्क्रू हम टाइट कर देते हैं वापस बॉडी के। दोनों तरफ के कार्बन लगा देते हैं। और अब इसे हम चला के देखेंगे कार्बन लगा के। प्लग में वायर लगा के देखते हैं। ये लीजिए दोस्तों, कटर मशीन हमारी बनके तैयार हो गई है। ये देखिए। थैंक यू वीडियो को देखने के लिए, धन्यवाद आपका।